आज है 1 जून। आई नो टुडे इज़ 1 जून। सो आज हम निकले हैं श्रीनगर से गुरेज की तरफ वाया गांदरबल बांडीपोरा। तो अभी बजे हैं सुबह के 9:15। हम करीबन 9 बजे निकले। अभी 9:15 में गांदरबल में हैं। अभी आगे चलते हैं। सो चले। तो हमारा आज का प्लान है कि हम लोग कैंपिंग करेंगे वहाँ पे, और कुकिंग भी हम लोग इंशाल्लाह खुद करेंगे। तो हमने पूरा ऑलमोस्ट सामान साथ में लिया हुआ है। तो इंक्लूडेड है टेंट। तो देखते हैं हमारा आज का सफ़र। उम्मीद है, दुआ करता हूँ कि हमारा सफ़र अच्छे से कटे, हमारे दिन अच्छा रहे। तो इंशाल्लाह। और ये स्टीप स्लोप नीचे की तरफ। हम बेसिकली कम से कम 2 घंटा लेट निकले घर से, क्योंकि मेरा जो खुद का टेंट था मेरे कज़न ने लिया था, तो उसके घर मुझे सुबह जाना पड़ा, वहाँ से वो टेंट लेके आना पड़ा। तो थोड़ी सी सेटिंग वेटिंग में थोड़ा सा टाइम लग गया। तो लेट्स सी, देखते हैं क्या होता है। होप फॉर द बेस्ट, रेस्ट इज़ द बेस्ट। कहाँ चला गया मेरा दोस्त? काफ़ी आगे चला गया है। और ये हमारे इरफान आगे जा रहे हैं अपनी बसंती पे। ओह नो, नॉट बसंती। अपनी धन्नों पे। चल धन्नो। अभी पहले मैं रिफिलिंग करूँगा यहाँ पे। ये मैंने सुबह रिफिल किया नहीं, तो पहले हम रिफिल ही करेंगे। क्या लुक है मानसबल लेक का, सॉरी बांडीपुरा लेक का। मैं याद तम दह सह पार्क ये कत सह ब्रोट जहर, मगर खूबसूरत क्या योर यह वन वो जानवर गाव वाव त्रेम यह बड़ जबरदस्त खूबसूरत, माशाअल्लाह बड़ जबरदस्त खूबसूरत जाए ये। और ये बांडीपोरा में एक छोटा सा लोहे का ब्रिज क्रॉस करते हुए, वाओ क्या पानी बह रहा है, माशाअल्लाह ज़बरदस्त। यहाँ से कितना है? राजदान पास 39 किलोमीटर्स। यहाँ पे अब चाय शाय पियेंगे। कुछ ऐसा है। पूरा जंगल ही जंगल है। नीचे से रोड जा रहा है।
It's now I'm feeling like a fool again, thinking I can fool myself by telling me lies. When there's so many things that I keep in my mind, I hang around people I don't need in life. If they can be happy and walk with a smile, oh कर्व्स पे हॉर्न मारते रहिए। यहाँ पे गाड़ियाँ बहुत कॉर्नर्स पे तेज़ी से भी आती है, so you have to be very careful, very cautious. but I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. तो जितना मुझे लग रहा है हम 2 या 2:30 बजे से पहले नहीं पहुँचेंगे। ऑमलेट को एंजॉय कर रहे हैं। तो हमारी चाय भी आ गई। तो यहाँ पे सलीम साहब हमारे चाय ला रहे हैं। ये हमारा चाय और ऑमलेट। तो thumbs up to this। क्या है? अभी हम लोग चाय पी रहे हैं, मगर चाय बड़ी ज़बरदस्त है, टेस्टी है। क्या कहना चाहोगे इरफान? It's one of the best tea I have ever tasted. मुझे काफी मजा आया। इरफान भी कह रहा है कि मैंने ऐसी चाय पहली बार पी है। अभी हम हैं 2 किलोमीटर दूर राजदान टॉप से, तो हमारे पीछे का नज़ारा आप देख सकते हैं कैसा है। इरफान एडवेंचर कैसा लगा आज का? हाँ मजा मगर कुछ बाइक की तांग काफी मजा आया, लेकिन मेरी बाइक ने ये बादल है बस कुछ ही पल दूर है हमसे। बस yes, about connecting अभी बजे हैं 3:05। अभी भी हम मेरे ख्याल से गुरेज 20 किलोमीटर लेट हैं। लेट इसलिए है कि मेरी बाइक पंक्चर है, मेरे पिछले टायर में हवा बहुत कम है, तो लकीली ट्यूबलेस है मेरा टायर, तो मुझे 20-25 किलोमीटर की स्पीड से जाना पड़ रहा है इस वक्त। तो अभी मैं पिछले 30-35 किलोमीटर ऐसे ही चल पा रहा हूँ, और बदकिस्मती से अनफॉर्चुनेटली कोई भी पंक्चर वाला मिल नहीं रहा है। तो जो ही कोई पंक्चर वाला मिलेगा तो सबसे पहले हमें टायर का इलाज करना पड़ेगा। अभी हम हैं गुरेज के नज़दीक, करीबन 10 किलोमीटर अभी है, और अभी बजे हैं शाम के 4 बजे हैं। अभी 10 किलोमीटर हमारा गुरेज हमसे दूर, तो हमें जाना है इस तरफ। तो ये हमारी राइड्स है। काफ़ी हवा उड़ रही है।
Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out. I am looking for the better days, seem like they just stay away whenever I try. There's so many things that I keep in my mind. My friends keep me out and it hurts every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight, 'cause there will be a time. Oh, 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 oh. चला रिकॉर्डिंग ओके वेलकम टू गुरेज फाइनली वी जस्ट अराइव्ड टू गुरेज अभी हम हैं गुरेज में माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली वी आर एट गुरेज तो सबसे पहले मैं अपनी बाइक का पंक्चर कराऊं गुरेज रिट्रीट द सिल्क रूट गेटवे Alhamdulillah, we are in Gurez finally. Look at the beauty, look at the river, man. This is damn good. Who is this? Somebody is calling. Who's calling? और ये है हमारे टेंट का बाहर का नज़ारा।